बहन जी तो यूट्यूब मत आओ। गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। मेरे को जाना है मम्मी की दवाई लेने, तो अभी नहाऊंगा नहीं, इसी कपड़ों में जाऊंगा, वापस आके नहाऊंगा। तो फटाफट से चलते मम्मी को लेकर हॉस्पिटल, वरना उधर भीड़ हो जाएगी बहुत सारी। मम्मी को लेकर चल चुका हूँ मैं हॉस्पिटल। गाइस इतनी बड़ी लाइन है, अब इसमें दवाई लेनी पड़ेगी। गाइस दवाई तो ले ली, मम्मी की जांच कराई है। जैसे मान रात में मम्मी की खून जांच कराई है, तो रिपोर्ट आएगी अपनी 5 बजे। तो चलते हैं, फिर 5 बजे आऊँगा वापस लेना। तो अभी फ़िलहाल चलते हैं अपन घर पे। तो गाइस फ़िलहाल दवाई ले ली है और फटाफट से गाड़ी निकालते, चाचा के लाया था, तो फटाफट से निकलते घर पे। तो गाइस फाइनली मम्मी की दवाई ले ली है और घर पर निकल चुके हैं। तो गाइस मम्मी अभी रुके है ये और वो लेने के लिए खजूर और ब्लैक अंगूर। तो गाइस अभी आए सब्ज़ी लेने, तो सब्ज़ी लेके फिर सीधा निकलेंगे अपन घर पे। गाइस सुबह जल्दी उठ गया था, इसलिए अभी नींद आ रही है। अब निकलते हैं घर पे थोड़ी जल्दी। अभी गाड़ी जो है चाचा की है मेरे पास। फाइनली गाइस घर पहुंच चुका हूँ अभी, और अभी नहाऊंगा, फिर उसके बाद बनाते हैं फ्रेंच फ्राई। तो आता हूँ नहाकर और फिर चलाते हैं सौरभ जोशी ब्लॉग्स। तो गाइस नहा लिया मैंने और अब फटाक से चलते हैं, देखते हैं खाने में क्या बना है। और अपन फ्रेंच फ्राई की तरह, मतलब फ्रेंच फ्राई टाइप आलू भी काट लेते हैं और फिर बनाते हैं फ्रेंच फ्राई। गाइस पहले तो पानी डाल दे, उसमें 2 चम्मच तेल डाले, ताकि क्या आलू जो है ना वापस ना चिपकेगा नहीं। अब इसमें थोड़ी सी हल्दी और नमक डाल के ये जो फ्रेंच फ्राई की तरह मैंने काटे हैं ना आलू, उसमें बॉईल कर देंगे। बॉईल करके फिर निकालते हैं। पहले इसको पहले डालते हैं नमक मिर्ची, और नमक मिर्ची क्या सॉरी नमक हल्दी, फिर डालते हैं आलू। और ये देखो घर वाले क्या कर रहे हैं, देखो मूवी भी देख रहे हैं और यहाँ सब बैठे हैं कि फ्रेंच फ्राई टेस्ट तैयार कराएँ, सब खाएँगे। तो इसमें पहले तो डाल दूँ मैं नमक और मिर्ची, फिर इसके ऊपर देता हूँ कुछ बंद करने के लिए, इसका मतलब ढक्कन। नमक डाल देता हूँ, नमक तो डाल दिया है, थोड़ा और डाल देता हूँ। हाँ बोलो आया। मेरे हिसाब से हल्दी इतनी सही रहेगी, बहुत डाल नहीं सकते, कोई ना। अब इसमें जो है अपन डाल देता आलू सीधा। ताकि क्या है बॉईल हो जाएंगे ना, इसलिए पहले तो पानी डाल देता अपन इसमें। पानी क्या सॉरी आलू डाल दिया। अब ये जब तक बॉईल होते हैं इसको इसमें पड़े रहने दो। ढक्कन दे दिया, अब 10 से 5 मिनट इसको रखते हैं। और फिर मैं भी खाना वाना खा के और फ्रेंच फ्राई खा के दुकान निकलूँगा। तो संदीप भाई का भी कॉल आया था कि मेरे को इन्हें दुकान लेते हुए जाना, तो घर पे बैठा है। तो खाना वाना खा के संदीप भाई को भी लेते हूँगा दुकान पर सीधा। और इनको देखो सब आराम से बैठे हैं भाई, टेस्ट फ्रेंच फ्राई बना रहा है, इनको खाने से मतलब है। वो देखो मूवी देख ले, ट्यूबलाइट चल रही है सलमान खान की, कोई ना देखने दो। इनके लिए आज मैं कुक हूँ एक तरह का। तो देखो मम्मी को मारने आया वो मम्मी ने बोला तेरा फ्रेंच फ्राई निकलूँगे, चप्पल लेके आया था पता नहीं। देखो 1 2 3 टकरे, तीनों के तीनों घर में बैठे आज बॉईल तो हो गया गाइस, अब इसको है ना यहाँ से निकालते हैं अपन। फटाफट से इसको सबको निकाल देते हैं अपन। तो गाइस इसमें सारू निकाल के है, और ये जो है ना पानी बाहर फेंक के आता हूँ मैं, ठीक है। और संध्या दीदी जो है ना और फ्रेंच फ्राई लेके सुखाने के लिए, और इसमें कॉर्नफ्लोर मिक्स करेंगे जब तक अपन ये पानी फेंक के आते हैं फटाफट से। गाइस मैंने हल्दी ज़्यादा डाल दी, पीले पीले हो गए सारे, पूरे टूट गए, चूर चूर हो गए। कोई ना, इसमें कॉर्नफ्लोर मिक्स करते हैं, फिर वापस बाहर निकालते हैं तेल में रख के। आटे के साथ सही इसको मिक्स करते हैं। अब चलते हैं तेल को गर्म करते हैं। ब्लॉग बना रहा हूँ, फ़ोन भी चार्जिंग रख दिया है। ये देखो पूरी केबल जो है फ़ोन में अटैच है। और रसोई में तो ब्लॉग बनाना है यार, इसके लिए कहाँ घूमूँ, इसलिए यहाँ पे चार्जिंग का ऑप्शन था, चार्जिंग लगा दिया और ब्लॉग्स बनाते जा रहा हूँ। अब संध्या दीदी यही हेल्प करने, और फटाफट से तेल तो मैंने लगा दिया गर्म करने के लिए। और अब इसमें फिर डालते ही है, मतलब वो अपने फ्रेंच फ्राई जो आलू काटे हुए हैं, फिर डालते तेल में। तेल गर्म हो चुका है देखो, ये गए ये हो गए।
दीदी तो भाग गई, अब मैं बना रहा हूँ क्योंकि हर किसी की बस में नहीं है भाई फास्ट फूड बनाना। खाना बनाना तो मानता हूँ लड़कियों का हो जाता है, बट फास्ट फूड बनाना नहीं आता भाई, सही बता रहा हूँ। तो मैं ना रिलायंस मॉल जाके है ना कुछ वो फ्रेंच फ्राइड का पैकेट लाके तेल में बॉईल कर सकता हूँ, ऐसा नहीं बनेगा तुमसे, सही बता रहा हूँ। मम्मी आके बाहर गई है, ये ऐसे डालो। और गाइस मैं अभी लोगों को बोल रहा था गाइस मेरे खुद के देखो फ्रेंच फ्राई तो बने नहीं, कुछ और ज़रूर बनेगा, पर बने टेस्टी है यार कुछ भी कहो बने टेस्टी है भाई। फ्रेंच फ्राई बने नहीं, कोई और डिश बन गया। मैं लोगों को कह रहा था, आप लोग मुझे कहेंगे यार ये तो गलत हुआ मेरे साथ। मम्मी आ चुके हैं तो मम्मी अब करा रहे हैं मेरा काम, वरना लेट हो जाती है मेरे को, तो मम्मी फटाफट करवा रही है मुझसे। भाई औरत तो औरत होती है ना। खाना आ चुका है, रोटी दाल और ये अपने फ्रेंच फ्राई डिश, पर्सनल डिश, ये स्पेशल बनती है, इसके पैसे बहुत ज़्यादा लगते हैं गाइस मेरा खाना पीना हो गया है। फ्रेंच फ्राई बने तो मस्त है, पर यार फ्रेंच फ्राई नहीं कुछ और ही डिश बनेगी थी वो। अब कोई ना, अगली बार सीधा लेकर आएंगे, पैकेट आता है ना बना बनाया, वही लेके आऊँगा और उसी में तड़के खाऊँगा भाई। फालतू इतना सारा दिमाग लगा और बनना भी कुछ और चीज़, पर बनी एकदम फ्रेंच फ्राई जैसी एकदम बढ़िया चीज़ थी। तो अभी वो खा लिया, फटाफट से निकलता हूँ स्लीपर के पास, कॉल आ गए उनके 2 और टाइम हो गया 3, तो फटाफट से निकलते अपन। तो गाइस अभी आया था सिटी मेरे दोस्त के साथ, तो अभी यहाँ पे गाड़ी रोक नहीं सकता, तो आगे चल के अपन गाड़ी रोकते हैं और बताते हैं कि कौन सा दोस्त आया साथ में। और गाइस सिटी तो वैसे काम था, ये देखो आगे मटेरियल पड़ा, ये मटेरियल लेना था, और अब चल रहे हैं गट्टी लेना है, तो फटाफट से चलते हैं अपन। तो गाइस सिटी से हम निकल चुके हैं, क्योंकि गाइस बारिश का मौसम हो रहा था, उस साइड देखो सब बारिश का मौसम है बहुत भयंकर वाला, और हम अब निकल चुके हैं कुड़ी के लिए, मतलब हमारे दुकान के लिए, तो फटाफट से हम निकलते हैं अब। तो गाइस मैं जो है दुकान पे, तो सिटी से दुकान तो आ गया था, उसके बाद ब्लॉग नहीं बनाया क्योंकि बारिश आ गई थी, तो सारा सामान वामान अंदर लिया, फिर कस्टमर आ गए उनको फ्री किया। तो अभी जो है ना मैंने कुछ माल निकाला था कस्टमर का, ये पाइप है, इस साइड भी पाइप पड़े है नीचे, और ये कट्टा पड़ा है, तो ये मेरे को देने जाना है 2 सेक्टर, तो मैं जा रहा हूँ अभी 2 सेक्टर टैक्सी में। ये देखो भैया टैक्सी चला रहे हैं और मैं आराम से बैठा हूँ। ये देखो गाइस बारिश हो गई शुरू, ये देखो बहुत मतलब बढ़िया मौसम हो गया, ठंडा ठंडा हो गया। ये देखो पूरी बारिश आके कांच पूरा पानी सो गया है, मतलब मज़ा आ रहा है गाइस, बारिश का मौसम एकदम ठंडा ठंडा हो देखो गाइस। गाइस सबसे कीमती बात, जो मेरे फुल वीडियोस आते हैं वो तो मेरे होते हैं, बाकी जो शॉर्ट्स वीडियो आते हैं ना वो मैं सब मिक्स में डाल रहा हूँ। मेरी BMW ड्रीम कार है, उसके भी शॉर्ट्स में डाल, मतलब शॉर्ट्स में डाल रहा हूँ, मेरे वीडियो भी शॉर्ट्स में डालते जा रहा हूँ। बच्चों के लिए एंटरटेनमेंट के लिए भी मैंने बिल्ली के भी लगा रखे हैं, मतलब शॉर्ट्स तो सारे मिक्स में आएंगे, बस फुल वीडियो जो है ना वो मेरी आएगी, बस मेरी, और हर दिन आएगी, हर दिन, ऐसा कोई दिन नहीं है जब नहीं आएगा, हर टाइम आएगा शॉर्ट्स वीडियो, चाहे 10 मिनट का हो या 2 मिनट का, चाहे 1 मिनट का हो, पर वीडियो डेली आएगा। तो वैसे अभी तो फिलहाल चलते हैं फटाफट से माल देने, बारिश आ रही है बहुत तेज और ठंडा मौसम हो गया है गाइस, बहुत बढ़िया बारिश का मौसम हो गया। देखो ये देखो फास्ट फूड की दुकानें तो बंद हो रही है गाइस, यहाँ पर भी एक फास्ट फूड की दुकान आएगी माँ गाजन, क्या भीड़ होती है उधर। ये देखो गाइस ये है माँ गाजन अंदर, मतलब आज तो थोड़ी भीड़ कम है, बाकी भीड़ होती है गजब। और बाकी देखो क्या मौसम हो रखा है यार, रास्ता पता नहीं तो अपन रास्ता बता रहे हैं। यू लीजिए यू, हाँ इन साइड लेनी अपन है। गोपाल ना पाइप तो मिले है, बैंड वो भूल गया, उसको बड़े पापा संदीप है ना इतने मतलब डाटा है, इतना डाटा है, तो अब वो पाइप ले मतलब वो बैंड लेके मेरे से पहले वहाँ पे पहुँच गया और मेरे को कॉल किया है कि मेरे को संदीप और बड़े पापा डाटा है। भाई उसकी गलती, उसको रखना चाहिए था, मैं पाइप रख रहा था तो बैंड उसको रखने चाहिए थे, उसने नहीं रखे। अब वो वहाँ पे खड़ा है, तो चल के उससे भी मिलते हैं, पूछते हैं क्या हाल चाल है आपका। देखो भाई बारिश तो बहुत बढ़िया हो रखी है, और गली भी देखो क्या मतलब लग रही है, गली बहुत पतली गली है पर क्या लग रही है। देखो कैसा लगा डाटी खा के? जेब में 100 रुपये है कि कुछ नहीं है हमारी जेब में। ले तुम्हें बुला, मैं आऊँगा टैक्सी में अपने, बारिश चल रही है।
ही गोपाल के रखे थे। भाई साहब को पता है पैंट कहाँ थे, मैं कहाँ खड़ा हूँ, गया कहाँ है केक के, और मैं खड़ा हूँ 2 सेक्टर। और भाई साहब मेरे को फोन लगा, पूछा तुम कहाँ हो। अरे यार भाई मैं तो हूँ 2 सेक्टर। फिर बोले कि भाई मेरे को वीडियो कॉल करके रास्ता बता। फिर रास्ता बताया मैंने उसको। बहन जी तो यूट्यूब मत आओ। बस मैं और गोपाल निकल चुके हैं घर के लिए। इस गाय को भी घर मेरे को छोड़ना पड़ेगा। तो इस दादा का घर से अब निकल रहा हूँ। गाइस इस गाड़ी के आगे वाले टायर में पता नहीं कोई मिस्टेक आ गई, आवाज़ आ रही है बहुत सारी। अब फटाफट से अपन घर निकलते, पहले तो बहुत लेट हो गया है। 10:18 हो रहे हैं, मतलब 10:20 मान लो। और फटाफट से अपन को निकलना है घर पे, तो फटाफट से निकलते घर पे। घर आ गया, अभी करते कपड़ा चेंज। तो गाइस कपड़ा चेंज कर दिया, खाना भी मैंने खा लिया है गाइस, खाना भी मैंने खा लिया है। और अब करते वीडियो की दी एंड, क्योंकि मेरे को करनी है एडिटिंग। तो गाइस ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस। तो गाइस अब चलते सीधा ऊपर, क्योंकि आज भी ऊपर सोऊंगा। हवा चल रही है भाई 1 नंबर, ऊपर सोऊंगा। और सुबह को मैंने एक वीडियो अपलोड कर दी थी, जरूर देख लेना गाइस। और चलता हूँ सीधा ऊपर सोने। तो